हेलो दोस्तों, ठंड का मौसम है। इसके लिए मैंने एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी शेयर की है जो कि ठंड के मौसम से हमको राहत दे और ये सर्दी और खांसी से भी हमको राहत दे और हेल्दी भी है बहुत ये ड्रिंक। इसको बनाना बहुत आसान है। इसके लिए आप अपने पसंद के हर तरह के जो जो भी आपके पसंद की सब्ज़ी है थोड़ा थोड़ा उसमें से ले लें और इसको बारीक कट कर दे। इस तरह से जैसे टुकड़ों में मैं काट रही हूँ उसी तरह से आप काट ले। ये फ्रांसबीन मैंने लिया है थोड़ा सा। अभी इसको मैं पीस में काटूंगी, छोटे छोटे पीस में। ये ड्रिंक बहुत ही फ़ायदेमंद है आपके हेल्थ के लिए। ये आपको गरम गरम चाय के चुस्की की तरह जब पीजिएगा तो ये आपके बदन को गर्माहट भी देगा और इससे हेल्दी आपको हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होगा और सर्दी खांसी वगैरह से भी आपको राहत मिलेगा। अगर आप रोज़ 1 कप ले लीजिए तो बहुत फ़ायदेमंद होगा। ये मैंने फ्रांसबीन को कट कर लिया है और एक बड़ा सा गाजर था इसलिए इसमें से थोड़ा सा हटा दिया और बाकी वो कट कर लिया है। ये फूल गोभी था मेरे पास, कलीफ्लावर, इसमें से भी काट कर लिया है। सेब मेरे पास पड़ा था, अगर आपको सेब पसंद नहीं है तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो आधा मैंने सेब ले लिया है, इसको भी बारीक कट कर लेंगे, रफली चॉप कर लेंगे और ये कट कर लेंगे। और ये है चुकंदर, आधा चुकंदर था, इसको भी मैंने काट लिया है टुकड़ों में। अब ये कैबेज मैंने लिया है, बंद गोभी, इसमें से भी थोड़ा मैंने ले लिया है। इसको भी काट कर लेंगे, बारीक बारीक कट कर लेंगे। सारे सब्जी मैंने जो जो मेरे पास सब्जी था उसमें से थोड़ा थोड़ा मैंने लेकर के इस तरह से कट कर लिया। जैसे मैं कट की हूँ वैसे ही आप भी कट कर लीजिएगा। इसको अच्छे से धोकर साफ़ करके मैंने कट कर लिया था। अब इसमें 2.5 गिलास पानी डालेंगे। 2 गिलास हुआ और आधा गिलास और लेंगे इसमें। 2.5 गिलास पानी इसमें डाल करके और इसको एक डेगची में गैस ऑन कर देंगे और डेगची में बॉयल करेंगे इस पानी को, यानी सारे सब्जी का जूस हम निकालेंगे। तो ये जब बॉयल हो जाएगा तो इसको हाई फ्लेम पर, मीडियम हाई फ्लेम पर 10 मिनट के लिए इसको पका लेंगे ताकि जितना सब्जी का जूस है, अर्क है, ये सब मेरे पानी में आ जाए। चलिए देखिए बॉयल होने लगा है। अब इसको 10 मिनट तक के ऐसे बॉयल कर लेंगे ताकि सब्जी का जितना अर्क है सब मेरे पानी में आ जाए। दस मिनट हो चुके हैं, थोड़ा पानी भी पहले से कम हो गया है। अब गैस को बंद कर देंगे और उसको ठंडा कर लेंगे। जब पानी ठंडा हो जाएगा तो उसको छान लेंगे पानी को। आप स्ट्रेनर में छान लीजिए या इस तरह से जब मैंने पानी निकाला है वैसे आप भी निकाल सकते हैं। अब सब्जी में भी कुछ बहुत सारा पानी रह गया है। अब इसको अच्छे से लेकर सब्जी को निचोड़ लेंगे, पानी को निकालेंगे सब्जी से पूरा। जैसे मैं निकाल रही हूँ वैसे आप भी निकाल लीजिएगा। ये सूप बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बन करके तैयार होता है। इसको बच्चे बहुत ही शौक़ से पीते हैं। इस तरह से अगर आप बनाइएगा तो उनको पूरा सब्जी का भी, जो बच्चे सब्जी नहीं खाते हैं तो उसमें सब्जी का भी उनको ही मिलेगा। अब ये मैंने सारा पानी निकाल लिया है। ये पानी को अब हम फिर, ये देखिए ये सूप का मैंने पाउच लिया है। कॉर्न सूप है और एक वेजिटेबल सूप है। ये आसानी से मार्केट में आपको मिल जाएगा, हर जगह मार्केट में जिस मनपसंद अपना सूप के पाउच 2 ले लीजिए। और इसको मैंने उधर पानी को गैस पर चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए और इधर
सूप के पाउच को एक प्याला में निकाल लेंगे। जब पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसमें घोल लेंगे। इस तरह से गांठें नहीं बनेगी और अच्छे से मेरा सूप बन कर के तैयार हो जाएगा। इसको अच्छे से हम मिला लेंगे ताकि आसानी से ये बन जाएगा। नहीं तो ऐसे डायरेक्ट पानी में डालने से ये गांठ बन जाता है, गठली टाइप का हो जाता है, अच्छा सा सूप नहीं बनता है। और इसमें थोड़ा थोड़ा लेके इसमें मिला लेंगे, एक साथ नहीं मिलाएंगे नहीं तो ठीक से नहीं मिल पाएगा। क्योंकि मैंने इसमें चुकंदर डाला था इसलिए पानी बहुत रेड हो गया है चुकंदर की वजह से। आपको जो भी सब्ज़ी पसंद है आपके घर में मौजूद है, सब सब्ज़ी में से थोड़ा थोड़ा ले सकते हैं। अभी इसको हम बॉयल करेंगे, इसमें डाल करके सूप को कम से कम इसको हम 10 मिनट तक के बॉयल किए हैं। 4 मिनट तक के इसको हमने बॉयल किया है, 10 मिनट नहीं, 4 मिनट तक के लिए इसको हमने बॉयल कर लिया है अच्छे से। और बहुत ही अच्छा सूप बन कर के ये तैयार हो गया, गाढ़ा टाइप का, टेस्टी। इसमें थोड़ा सा एक चुटकी नमक और थोड़ा सा लेमन जूस भी मैंने ऐड कर दिया है।